कब सिरप में फंस गए हैं, कभी गांजा में फंस जाते हैं ये लोग। कब सिरप में फंस गए हैं, कभी गांजा में फंस जाते हैं ये लोग। आप जानकारी करना, कोई डिस्ट्रिक्ट नहीं बचा जहां गांजा न पकड़ा जाता हो। कभी 5 किलो, कभी 10 किलो, कभी 20 किलो, कभी 15 लाख का, कभी 30 लाख का गांजा। अब देखिए गांजा कम पड़ रहा है, अब कब सिरप चल रहा है। गांजा कम पड़ रहा है, अब कब सिरप चल रहा है। सुनने में आया खांसी से ज्यादा ये नशे में इस्तेमाल हो रहा था। अगर नशे में इस्तेमाल हो रहा था तो कौन लोग जिम्मेदार हैं? ये कब सिरप को बिकवाने में कौन जिम्मेदार है? ये कब सिरप को बिकवाने में कौन जिम्मेदार है?